को मारो गोली। और आज मैं आपके लिए लाया हूँ कुछ ऐसी मजेदार वेबसाइट, ऐसी चुमेश्वरी वेबसाइट जहाँ से आप मजेदार साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर सकते हो। अच्छा, इस वीडियो की जरूर से वरना आप बात के लिए भूल जाओगे। ठीक है, समझ गया। आपको पता एडिटर्स होते हैं जैसे वीएन, बीटा, उस में प्री इंस्टॉल्ड साउंड इफेक्ट्स होते हैं, लेकिन वो सब बहुत लिमिटेड होता है, उसमें मजा नहीं आता। आज मैं 2 वेबसाइट बताया, 2 क्या 3 लो भाई, 3 वेबसाइट लो, मजेदार साउंड इफेक्ट डाउन कर सकते हो, वो भी कॉपीराइट फ्री है। पहला है पिक्साबे। पिक्साबे पे जाके आप कोई भी कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हो। दूसरा है पिक्सल। तीसरा और सबसे इंपॉर्टेंट है mixkit.com। वहां से आप जाके कोई भी मजेदार साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर सकते हो, फ्री है। रुको जरा। तो यार कैसी लगी ये वीडियो, एक लाइक जरूर करना, यहाँ बटन और फॉलो जरूर करना।